यार तुम तो पूरे दिन मोबाइल चलाते रहते हो पूरे। ये भेज दो आठ विशाल भाई। स्वागत है गाइस आप सभी लोग का आज के ब्लॉग में। तो गाइस हम हो चुके हैं बिल्कुल रेडी, देख सकते हो। हाँ भाई जान भाई, तुम मोबाइल ही चलाते रहोगे पूरे दिन? चले कहीं घूमने? हाँ भाई चले घूमने। ए यार तुम तो पूरे दिन मोबाइल चलाते रहते हो पूरे पूरे दिन, मोबाइल मोबाइल मोबाइल। चलो घूमने चल रहे हैं कहीं पे। चले, मोबाइल तो रखो पहले। कितनी जल्दी मोबाइल लग गई है? किताब निकाल रहे हैं? किताब किताब नहीं, किताब निकाल ले रहे, ये भी धीरे पढ़ेंगे। और घूमने तो मोबाइल रखो, मोबाइल रखो। वाह कितने चालू हो। खा लो जान, पहले अप्पा खा लो। चलो फिर चलेंगे घूमने, ठीक है? तो हम आ चुके हैं नीचे। चलो निकालो रियांश बाइक, निकालो बाइक, बाइक निकालो। अरे निकालो। हैं? हैं? क्या कह रहे हो? क्या कह रहे हो यार? चलो निकालो। हाँ रियांश भाई, कहाँ पे चलना है घूमने? बताओ कहाँ पे? मेले जाओगे? हैं? झूले झूलोगे? चलो मेले चल रहा है, झूले तो बंद होंगे पर मेला घूम के आ सही है। अब बजाओ हॉर्न। तो यार हमारे रियान को एक चीज़ तो आ गई बाइक में, हॉर्न बजाना आ गया, देख सकते हो। हमारे रियान हॉर्न बहुत अच्छा बजाता है। रियान बजा के रखा हॉर्न। ये हेलो कर लो। हाँ भाई रियान, कौन सा झूला झूलना है बताओ? बताओ कौन सा? याला याला याला, कौन सा वाला झूलना है बताओ? हैं? डर लगता है यार? डरने की क्या बात है, अब तो तुम बड़े हो गए हो। अरे हो गए बड़े यार, इतने तो बड़े हो गए हो। बताओ कौन सा झूलोगे? नाव वाला? वो है नाव वाला, वो झूलोगे? हैं? वो है शेर वाला। अरे वो है, अरे वो है यार। हाँ झूलोगे? हैं? और जे बच्चों वाले देखो, जे बच्चों वाले, जे बच्चों वाले, जे इनमें से झूलोगे कोई सा? हैं? बताओ कौन सा झूलोगे? हैं? घर? हॉर्न ही बजाते रहोगे तुम, हॉर्न बजाना आ गया तो। कौन सा झूलोगे? बताओ बताओ कौन सा झूलोगे? यार झूलोगे? हैं? झूल यार, यार झूलोगे? याला याला। हाँ झूलोगे छोटा वाला? रात को झूलेंगे, सही है? ठीक, बाय कर दो आप। बाय कैमरे में करो, बाय बाय। ये भेज दो। तो चलिए गाइस अब चलते हैं जिम। अब थोड़ा बहुत शरीर में दर्द हो चुका है कम, तो आज मारते हैं थोड़ी ज़्यादा एक्सरसाइज, क्योंकि शरीर में दर्द अब लिमिट में आ चुका है।
गुरुजी आओ गुरुजी, गुरुजी आओ गुरुजी, गुरुजी गुरुजी कल कहाँ थे यार? क्या करा यार? तब भी हमने कहा मेले में मिले थे भाई, मेले में मिले थे। 8 विशाल भाई, गुरुजी अरे यार बताया था भाई का आज चेस का वर्कआउट है। साथ दे रहा है भाई साहब, भाई का आज कोई बता रहा है हमारे भाई, आज चेस का भाई का मेरे वर्कआउट साथ है। आज भाई का भाई विशाल भाई। आज भाई का साइज देखो भाई का हमारे लिए। तो भाई आज भाई हमने क्या क्या लगा लिया आज? आज हमने चेस लगाया, डंबल लगाए और आज भाई ने सब एक्सरसाइज करी है इनकी हमारे। आज भाई ने सब एक्सरसाइज कराई है हमारे। बढ़िया एक्सरसाइज करी है आज। भाई का दूसरा दिन है। हाँ सीधी हो बिल्कुल बढ़िया। जतिन भाई हल्के हल्के